This is the window birds feeder. A company called Armity, they reach out to me and send me these window birds feeder for free. More about them later in the video. Maybe you guys don't know, I'm a really big fan and big lover of the birds. हमेशा मेरे पास जो है ना वो birds रहते हैं, चाहे मैं चाइना में हूँ, चाइना से बाहर हूँ, होम कंट्री में हूँ, कहीं भी हूँ, जहाँ भी मैं रहता हूँ. So I must keep birds. They are like my most favorite pets ever in my entire life, from my childhood until now. But you guys maybe never met my beautiful birds and what kind of birds do I have and their color. So today I'm going to meet you guys with my beautiful birds and मेरे birds जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारे हैं, lovely हैं. तो आज जो है ना ये व्लॉग में आप लोगों को अपने बर्ड्स दिखाऊंगा, उसकी पूरी सेटअप करेंगे. ये जो जगह है ना स्पेशली मैंने उनके लिए बनाई है, तो ये भी साफ़ करेंगे और कुछ नई चीज़ें जो है उनके लिए होम भी सेट करेंगे और अपनी बर्ड्स से आज मैं आप लोगों को मिलवाने जा रहा हूँ. सो बिफोर फर्दर डू, welcome back to my YouTube channel guys. My name is Usman Aryan. If you are new to my YouTube channel, please make sure to subscribe and push the notification bell on that you will not miss any of my upcoming video. So right now guys, मैं अभी अपने डॉर्मिटरी के अंदर ही हूँ, मैं यूनिवर्सिटी के अंदर रह रहा हूँ अभी शामन यूनिवर्सिटी में. अभी मैं आप लोगों को सबसे पहले मिलवाता हूँ अपने खूबसूरत दो बर्ड्स के साथ. सो लेट्स गो. आर यू एक्साइटेड गाइस? Ta-da! Ta-da-na-na-na. Hello. Hello, boy. Hello. Can you give me a kiss? Hello, boy. Aha. Aha. बहुत ज़्यादा डिस्ट्रॉय करते हो तुम हर चीज़ को. तुम भी आजा. मुझे एक कंपनी ने अप्रोच किया था. आई डोंट नो हाउ डिड दे नो कि आई हैव सम बर्ड्स दैट दे हैव सेंट मी two beautiful window feeders for birds, and I'm going to set one outside here for other birds because most of the birds they will come here and chirping with my birds, and they will also fly sometime outside. Two times they have flew away from my window and I have caught them back, luckily, because they are very home pet. So I will set up that two home feeders, that window feeders for birds, and will clean everything and I will show you their cage as well. So this vlog is going to be very full of fun, so let's have fun. अच्छा guys, तो ये रही कंपनी, इसका नाम है एरमेरी और what is this name? It's a little bit difficult. window birds feeder. और ये भी है, ये सेम कंपनी है और आप लोग देख सकते हैं कि ये क्या है इनकी पूरा डिटेल इनका क्या है. या इसको खोल के देखते हैं कि इसके अंदर है क्या, कौन कौन सी चीज़ें. पैकिंग तो मुझे काफ़ी अच्छी लगी, इसकी एडवांस लेवल की पैकिंग आप लोग देख सकते हैं. और ये रहे इनके जो स्टिक हो जाते हैं, और ये है इसकी पूरी जो इंस्ट्रक्शन बुक जो है, वो इंस्ट्रक्शन बुक में आपको पूरा दिखाता है कि आप लोगों ने इसको लगाना कैसे हैं. आप लोग यानी यू गाइस कैन सी हियर and it's like that. Sounds pretty professional. Oh, they are also chirping. What's going on, Lucky? Okay. अच्छा गाइस, तो पहला वाला जो विंडो बर्ड्स फीडर है ना वो हो चुका है सेट. तो यहाँ पे सीन ये है ना कि आपने देखे, आप यू गाइस कैन सी, यू कैन स्टिक दिस टू द वॉल. इट इज़ लुकिंग लाइक दैट एंड देन दिस इज़ द एक्चुअल फीडर. यू कैन पुट द फूड इन एंड इट विल बी लुकिंग लाइक दिस. सो गाइस यू कैन सी. एंड अभी मैं देखता हूँ कि बर्ड्स यहाँ पे आते कि नहीं. पहली बार मेरे बर्ड्स हैं ना वो भी इसको देख रहे हैं. यू गाइस कैन सी they are pretty curious about that what is this, you guys can see. और साथ में इस पैकेज में ये खूबसूरत जो है ना ये स्टिकर्स भी मिले हैं, बटरफ्लाइज एंड सम अदर ब्यूटीफुल फ्लावर्स टू अट्रैक्ट द बर्ड्स. अभी ये दूसरा वाला ओपन करते हैं कि इसका सीन कैसा है. इसके साथ मिला है ये खूबसूरत सा लेटर. अच्छा, तो ये लेटर आप पढ़ सकते हैं.
बहुत ही मुझे तो अच्छा लग रहा है, लेकिन इसको बाद में पढ़ेंगे, आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूंगा इंस्टाग्राम पे। अगर आप लोगों ने मेरा इंस्टाग्राम अभी फॉलो नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी उस्मान अरियान, तो आप लोग वहाँ पे जाके मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मैं रील्स में ये अपलोड भी कर दूंगा आप लोगों के साथ। अच्छा ये रहा बॉक्स, तो बॉक्स सेम ही है, विंडो बर्ड्स फीडर। अच्छा तो अभी मैं ये सेट कर रहा हूँ और इस बंदे को देख सकते हैं, अब ये बड़ा नाटी है ये वाला, अभी आ रहा है ऊपर, ये कंधे पे आ रहा है ये, आजा आजा तू आजा, देखें अब इसको। हाँ अभी मैं ज़्यादा एक्साइटेड इसलिए हूँ ना कि मैं जब ये विंडो फीडर जो है ना वो सेट करूँगा तो फिर मैं देखता हूँ कि इनकी जो रिएक्शन है ना वो कैसी रहती है, क्योंकि ये लव बर्ड्स जो है ना ये ज़्यादातर वो हैंड टेम नहीं होते, लेकिन इसको मैंने काफ़ी अरसे पाला हुआ है तभी इसको हैंड टेम किया हुआ है। और ये जब भी मैं रूम आता हूँ ना इनकी रिएक्शन आप देखोगे, ये बहुत ही ज़्यादा जो है ना वो खुश हो जाते हैं, मैं नहीं होता तो काफ़ी उदास भी रहता है ये। और इनकी जो ना इनकी प्यार मोहब्बत का मुझे बहुत ही ज़्यादा एहसास होता है। अभी देखे ये मस्तियाँ भी करते हैं मेरे खान के साथ। You guys can say ये चीज़ you guys can say, ये बड़ा मस्त है ये वाला। हाँ लेकिन काटेगा नहीं है ये, प्यार मोहब्बत तो करेगा लेकिन काटेगा नहीं। ओहो हाँ अभी ना ये वाला भी रेडी हो गया, तो ये वाला कुछ इस तरह से दिखता है, आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये इस तरह से दिखता है। आप लोग अगर ऊपर से देखें सो यू गाइस कैन सी इस लुकिंग लाइक दिस, एंड ये थोड़ा इस तरह से है, और ये वाला जो है ना ये ऊपर से, ये वाला इस साइड से है। तो अभी ना जाके ना इसको सेट करते हैं बाहर एक विंडो पे और एक अंदर के साइड पे, ताकि देखते कि मेरे वाले जो बर्ड्स हैं ना इनकी रिएक्शन कैसी होती है। और मे बी दे वुड बी वेरी वेरी एक्साइटेड फॉर दिस। यू गाइस कैन सी यहाँ पे भी उन लोगों ने बहुत ज़्यादा पूप किया हुआ मेरे चेयर पे, लेकिन क्या करें इनको तो पालना भी है। ये देखें इनको। So the first window birds feeder, I want to test it here on this window. So the first thing you need to do, you need to clean the window very well. अगर आपने ना तो जो विंडो बर्ड्स फीडर है ना उसको विंडो पे सही तरह से चिपकाने के लिए ना आपको सबसे पहले काम करना पड़ता है कि शीशे को सही तरह जो है ना वो आपने साफ़ करना है। शीशे को सही तरह साफ़ करोगे तो उसके बाद ये जो यहाँ पे चिपकने के लिए जो चार चीज़ें लगी ना, हो सकता है अगर आपके पास जो किचन में ऑयल वगैरह हो ना उसको हल्का सा इस पे लगा के ना वो इस पे लगाए, ताकि ये और ज़्यादा जो है ना वो सख्ती से जाके विंडो पे स्टिक करे, क्योंकि कभी कभी हवा भी चलती है और बर्ड्स बैठते भी है तो थोड़ा सा वज़न भी आ सकता है। तो ये दो चीज़ें जो है ना इनका ख्याल बहुत ही ज़्यादा लाजमी और ज़रूर रखना है आप लोगों ने। इसमें ना मैं दो में से ये दाना डालूँगा और बाकी में ना कुछ जो सनफ्लावर सीड्स है ना वो डाल देंगे। ये आप लोग देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा भी तरस रहे। अभी इस वाले में ना डालेंगे ये खुश्क मेवाजात जो है वो इस वाले में डाल लेंगे ताकि इनको और मज़ा आ सके। इसमें जो है पिस्ताश है और आलमंड है, कुछ और भी ड्राई फ्रूट्स हैं, तो ये तो बड़ा अच्छा सीन होने वाला है इन लोगों के लिए। ये वाला इधर आ गया है और ये एक यहाँ पे बैठा हुआ है। Wow, so finally guys, the birds have arrived to the window birds feeder. You guys can see how beautiful they are looking. My goodness, look at them. They are honestly enjoying a lot. Wow, wow. So guys, I hope you would like this beautiful window birds feeder, and this company is really making amazing product, and this product is for free. So all my review is honest, there is no biased review. So if you want to check it out, the link is in the description. Go check it out and you can buy your most favorite window birds feeder, and you guys can stick it on the window, and it's very very amazing through the sticking to the window, and very hard. I think it cannot be removed easily. You guys can see even moving it, the birds are inside, so it's very convenient for the birds. And even this has the rain sheet, so it will be not wet and it will be rain proof as well. So very beautiful guys, you guys can see. Okay, hey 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 did it did it did it did it.
हाँ अच्छा गाइज, ये जो केज है ना, ये बड़ा फंक्शनल केज है। यहाँ पे है इनकी खाने पीने की जगह जो है। ऑलरेडी जो फीडर है वो यहाँ पे लगा हुआ है। पानी की जगह यहाँ पे है। यहाँ पे इनको मैं रखता हूँ। ये अच्छी शौक से खाते हैं ये जो भुट्टा वगैरह होता है, जो कॉर्न होता है। लेकिन अभी इसको करेंगे साफ़, क्योंकि 2 3 4 दिनों से मैं थोड़ा बिजी था, मैंने साफ़ नहीं किए। और ये वैसे सोते यहाँ पे, ये शर्ट मैंने इनके लिए रखी है तो काफ़ी गंदी भी हो चुकी है। ये वहाँ पे ऊपर जाके सोते हैं क्योंकि ये नीचे तंग हो जाते हैं, तो मैं भी इनको छेड़ता नहीं, फुली फ्री फ्लाई करते। तो अभी जाके ना ये खेत जो है पहले ये साफ़ करते हैं और इसके बाद फिर देखते हैं कि बाकी क्या सीन होने वाला है। अच्छा गाइस, इसको इस तरह से मैंने कर लिया साफ़, क्योंकि बर्ड्स जो है ना ये गंदे जगह पे ना इनको रखना नहीं चाहिए। आपके पास टाइम ना हो तो बर्ड्स जो है ना वो बीमार भी हो सकते हैं। और ये पूरा इस तरह से, लुक एट दिस, ब्यूटीफुल। बंदा बहुत ही गुस्सा हो रहा है कि यार ये क्या कर रहे हो तुम मेरे घर पे। So finally, thank you, Armady, for sending me these beautiful products for free.